हेलो डियर पेरेंट्स। आज मैं आपके साथ आपके बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। और ये रेमेडी बदलते मौसम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके बच्चों के लिए। और बहुत ही कम समय में और कम बजट में ये बनकर रेडी हो जाती है। सर्दियों के समय में ये रेमेडी आपके बच्चों को प्रोटेक्ट करती है, उनके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है। अगर आप अपने बच्चों को, छोटे बच्चे हैं जो न्यू बॉर्न बेबी हैं, उनको हम ज़्यादा मेडिसिन वगैरह नहीं दे सकते, उस समय में हम इस होम रेमेडी को उनके लिए बनाकर घर में इजी से तैयार कर सकते हैं। चलिए हम इस होम रेमेडी को जानते हैं कैसे तैयार करते हैं और कैसे इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम तवे को गर्म करेंगे और उसके ऊपर हम 2 से 3 चम्मच अजवाइन के डालेंगे। अजवाइन तासीर में गर्म होती है। ये बच्चों को सर्दी और बुखार, जुकाम और बलगम से बचाती है। इसके बीच हम डालेंगे 4 से 5 लहसुन की कलियां, तुरियां जिसे हम बोलते हैं। और फिर हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, जब तक ये अच्छी तरह से ब्राउन ना हो जाए, यानी कि लहसुन और अजवाइन की जो भी मिश्रण है अच्छी तरह से पक ना जाए और ये अपनी स्मेल छोड़ दे। तब तक हम वेट करेंगे। फिर हम इसको अच्छी तरह से ऐसे चम्मच की हेल्प से हम इसे हिलाएंगे, मिलाएंगे एक दूसरे की तरफ। और ये अजवाइन जब ब्राउन हो जाएगी तब हम इसे एक बच्चों के लिए पोटली तैयार करेंगे। पोटली कैसे बनाते हैं हम इसे बताएंगे। और बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो भी पेरेंट्स अपने बच्चों को मेडिसिन वगैरह से अवॉइड करना चाहते हैं, छोटे बच्चे जो न्यू बॉर्न बेबी है, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत ही कम समय में तैयार होकर रेडी हो जाती है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की और वीडियो बनाती रहूं और मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। चलिए फिर ये अब रेडी हो ही गई है ऑलमोस्ट। अब हम इसको बंद करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। फिर हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। फिर इसको हम एक कॉटन के कपड़े को लेंगे और उसे डबल फोल्ड करेंगे। उसके बाद हम इस होम रेमेडी को इसमें डालेंगे। हाँ जी, फिर हम इसको अच्छे से बांध लेंगे और इसको ध्यान रखें कि ज़्यादा गर्म ना हो। जब हम बच्चे के नोज़ पर और उसकी छाती पर और पीठ पर हम इस पोटली को रखेंगे और थोड़ा थोड़ा दबाएंगे, और इसकी तासीर से उसके जो भी बच्चे को छाती में बलगम है, बुखार है, ज़ुकाम है, इसकी हेल्प से वो सब धीरे धीरे उससे फ़र्क पड़ जाएगा और उसको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखें कि ये ज़्यादा गर्म ना हो। और जब भी हम बच्चे को इस पोटली से उसके
इलाज के लिए इसके उसके इलाज के लिए इस्तेमाल करें, तब हम तवे को गर्म करें और इसको थोड़ा सा उस पे गर्म करें और फिर हम इसको बच्चे की स्किन पे, जैसे नोज़ पे और पीठ पर और छाती पर हम लगाएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।